बहुत बड़ा तोता अचानक आ जाता है। गांव के लोग उसे देखकर हैरान हो जाते हैं। एक शिकारी उसे जाल में फंसाकर पिंजरे में बंद कर देता है। तोता उदास होकर जोर जोर से चीखने लगता है। कुछ देर बाद एक होशियार बिल्ली वहां आती है। वो चुपके से पिंजरे का दरवाजा खोल देती है और तोता आजाद हो जाता है। दोनों मिलकर गांव वालों से बचते हुए जंगल की तरफ भाग जाते हैं। लेकिन जंगल पहुंचकर भी तोता रोने लगता है। बिल्ली हैरान होकर पूछती है, अब क्यों रो रहे हो? तुम तो आजाद हो गए हो। तोता कहता है, इसलिए कि अभी तक किसी ने मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया। एक गांव में एक बहुत बड़ा तोता